Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Myself Dr. Lishan, BMS. Today we talk about कफ डिसऑर्डर। बार बार खांसी आना, रात को सोते समय कफ का बढ़ जाना, गले में इरिटेशन होना, चेस्ट हैवी लगना। अगर आप भी ये सोच रहे हैं कि ये खांसी जाती क्यों नहीं, तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करेंगे कफ के कॉज के बारे में और बताएंगे साइंटिफिकली आयुर्वेदिक सॉल्यूशन जो आपके खांसी को हमेशा के लिए क्योर कर देगा। चलिए देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेडिकल साइंस के अकॉर्डिंग कफ हमारी बॉडी का नेचुरल प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है। जब हमारे थ्रोट या लंग्स की लाइनिंग में इरिटेशन होती है, पॉल्यूशन, कोल्ड वेदर, इन्फेक्शन के द्वारा, तब हमारी बॉडी बलगम के द्वारा क्लींजिंग प्रोसेस स्टार्ट करती है। आयुर्वेद के अनुसार कफ कफ दोषा और वात दोषा के इम्बैलेंस से शुरू होता है। जब कफ दोष प्रकोपित होता है, तब बलगम, चेस्ट कंजेशन और चेस्ट हैवीनेस जैसे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। जब वात दोष प्रकोपित होता है, तब थ्रोट में इरिटेशन, टिंगलिंग सेंसेशन और पेन के साथ खांसी देखने को मिलती है। और यही वजह है कि कफ सिरप पीने से केवल टेम्परेरी रिलीफ मिलता है, परमानेंट रिलीफ नहीं। तो चलिए बात करते हैं मैजिकल आयुर्वेदिक नुस्खे की। इसके लिए आपको आधा चम्मच फ्रेश अदरक जूस चाहिए, आधा चम्मच मुलेठी चूर्ण चाहिए और 1 चम्मच हनी चाहिए। इन तीनों को मिक्स करें और रोजाना दिन में 2 बार, रात में सोने से पहले और सुबह नाश्ते के बाद इसका सेवन करें। मुलेठी थ्रोट लाइनिंग को रिपेयर करती है और अदरक इन्फ्लामेशन और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को दूर करता है, और हनी यानी शहद कफ की फ्रीक्वेंसी को दूर करता है। ये आयुर्वेदिक नुस्खा ड्राई कफ और वेट कफ दोनों में परमानेंट रिलीफ पहुंचाता है। अब बात करते हैं प्रिकॉशन की। डायबिटीज पेशेंट को इस नुस्खे में शहद का सेवन नहीं करना और प्रेग्नेंट वुमेन इसको अवॉइड करें। 5 साल से बड़े उम्र के सभी बच्चे, बूढ़े सभी इसका यूज कर सकते हैं। अगर आपको आज की वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं ऐसी आयुर्वेदिक नुस्खों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।